हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने रिपब्लिक डे स्पेशल क्राफ्ट में ये ट्राई कलर बर्ड बनाया है। मैंने इसे कार्डबोर्ड, कलरफुल चार्ट पेपर और कॉटन से बनाया है। आज हम इसे बनाना सीखेंगे।
फ्रेंड्स, आपको मेरी ये ट्राइकलर बर्ड कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू एंड हैप्पी रिपब्लिक डे इन एडवांस।